क्या आपको भी छींकने या खांसने पर यूरिन के ड्रॉप्स लीक हो जाते हैं? वेल, दिस इज कॉल्ड एज SUI या स्ट्रेस यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस। मतलब जब भी पेट का प्रेशर बढ़ता है, जैसे क्रॉनिक कफ में, भारी वजन उठाने पर, स्किपिंग में, अगर आप जिम में कोई वेट लिफ्ट कर रहे हैं, इससे पेट का प्रेशर बढ़ता है। ये प्रेशर आपके यूरिनरी ब्लैडर पर ट्रांसमिट होता है और कुछ ड्रॉप्स ऑफ यूरिन लीक हो जाती हैं। नॉर्मली नेचर ने हमें मैकेनिज्म दिया है ताकि हम यूरिनेट तभी करें जब सोशली कंड्यूसिव एनवायरनमेंट हो, लेकिन जब ये मैकेनिज्म वीक हो जाता है तो इस पे हमारा कंट्रोल कम हो जाता है। ये क्यों होता है? ये होता है एजिंग के साथ, नॉर्मल डिलीवरी के साथ, वेट गेन अगर आपका ज्यादा हो रहा है उसमें। So these are the risk factors. To avoid conditions precipitate these factors जैसे chronic cough, chronic constipation, स्मोकिंग अवॉइड करें। थर्ड, मेडिसिन आर अवेलेबल टू हेल्प यू। फोर्थ, कीगल एक्सरसाइजेस जिसके बारे में हमने पहले डिटेल में बात करी है। एंड नॉन सर्जिकल ऑप्शंस लाइक वेजाइनल लेजर। थैंक यू।